और सैलाब आ गया। कितना आया और कहां तक आया ये आपको दिखाते हैं। तीसरे गोल चक्कर से हम चौथे गोल चक्कर की तरफ जा रहे हैं और ये देखिए, ये चौथा गोल चक्कर है। इसके साथ ये लेफ्ट साइड पे सारा एरिया पानी में डूब चुका है। आगे पांचवा गोल चक्कर है। इससे आगे के ब्लॉक्स में आपको पानी ही पानी नजर आएगा। ये कभी एक सोसाइटी का पुरसकून इलाका हुआ करता था। पांचवा गोल चक्कर और ये एक पुरसकून इलाका। लेकिन अभी ये कुछ ज़्यादा पुरसकून हो चुका है क्योंकि अब इसमें इंसान भी नहीं है, सन्नाटे हैं। खाली करवा दिया गया इस पूरे इलाके को। और सामने आप अगर आगे दूर देखें तो आपको दरिया भी नज़र आएगा। और खैर दरिया ही है ये सब, दरिया और सोसाइटी सब एक। दरिया आ गया अपनी जगह लेने वापस। ये जनाब हम पांचवें गोल चक्कर की तरफ वापस जा रहे हैं और ये देखिए, करोड़ों के घर खाली, करोड़ों लगा के लोग होटलों में रह रहे हैं। और ये जनाब वापस आपको ये सामने नज़र आ रहा है तीसरा गोल चक्कर मस्जिद वाला। और ये हम वापस